होली के रंगों की तरह हमेशा ही रंगीन रहना, कभी निराश मत होना। जिस तरह होली के हर रंग का अपना एक महत्व होता है, उसी तरह दुनिया में आए हर एक इंसान, जीव जंतु, पशु पक्षी, पेड़ पौधे और इस प्रकृति का अपना ही एक महत्व होता है। अगर इनमें से एक भी ना हो तब इस दुनिया में उथल पुथल मच जाएगी। इसीलिए इस दुनिया को संतुलित चलाने के लिए हर किसी का अपना एक महत्व और अपना योगदान होता है। कोई भी रंग कभी शुभ या अशुभ नहीं होते हैं। अशुभ जैसी तो कोई चीज़ होती ही नहीं है दुनिया में। हर चीज़ शुभ होती है। हर सुबह शुभ होती है तो हर शाम शुभ होती है। अगर कोई चीज़ अशुभ होती या कोई रंग अशुभ होता तो क्या मैं उसे बनाता? मैंने तो दुनिया बहुत ही सुंदर बनाई है, बहुत ही रंगीन, बिल्कुल इन रंगों की तरह। शुभ अशुभ तो मेरे बच्चों ने इसको बना दिया है अपनी सुविधा के अनुसार। अरे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तुमने ही इसे बनाया है, पर जिसने भी बनाया है ना, वह भी तो मेरा बच्चा ही है ना। तुम्हारा तो मुझ पर यकीन ही बहुत है, तब तुम इन बातों को कैसे मान सकते हो? तुम पर तो मैं इन सब बातों का असर भी नहीं होने देता हूँ। तुम तो इंद्रधनुष के रंगों की तरह खूबसूरत हो। जिस तरह इंद्रधनुष में से कोई एक रंग भी कम हो जाए तो वह बनता ही नहीं है। एक रंग के बिना पूरा इंद्रधनुष अधूरा होता है। ठीक उसी तरह से तुम जहाँ पर नहीं होते हो ना, वह जगह भी रंग हो जाती है। तुम्हारी मौजूदगी महफिल की शान होती है और तुम उस महफिल को रंगीन बना देते हो। तुम एक पूरा इंद्रधनुष हो। तुम पूछोगे नहीं, आज तुम्हारा बाबा रंगों के बारे में इतनी बातें क्यों कर रहा है? तो मेरे बच्चे, आज होली है और आज रंगों का त्यौहार है, तो इस त्यौहार को जी भर कर जियो और अपने जीवन को फिर एक बार रंगों से भर दो और अपना पूरा जीवन रंगीन कर दो। हमेशा ही रंगों की तरह खिलते रहो, मुस्कुराते रहो। होली मुबारक मेरे बच्चे, सदा खुश रहो। तुम्हारा हर दिन इंद्रधनुष की तरह रंगों से भरा हो। मेरा आशीर्वाद हमेशा ही तुम्हारे साथ है।